गाइस क्या आपके भी कीबोर्ड में आपको कोई सा भी बटन प्रेस करने के बाद यहाँ पे वाइब्रेशन होता है, तो उसको ऑफ करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना है एंड देन गाइस एडिशनल सेटिंग, उसके बाद लैंग्वेज एंड इनपुट के बाद गाइस यहाँ पे आपको मैनेज कीबोर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा एंड देन सेटिंग के बाद गाइस आपको यहाँ पे प्रेफरेंसेस वाले ऑप्शन पे चले जाना है। इसके बाद गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि गाइस आपको यहाँ पे मिल जाता है वाइब्रेशन स्ट्रेंथ ऑन की प्रेस। तो यहाँ पे आपको अगर आप 100 पे रखते हैं तो मतलब 100 mAh पे रखते हैं तो और भी तेज़ वाइब्रेट करने लग जाएगा एंड अगर आप इसको आप 0 कर देते हैं एंड ओके कर देते हैं तो वाइब्रेशन पूरी तरह से ऑफ हो जाएगा।